राम राम सभी को डेट 37 कम बैक सुबह फ्रेश फिर करी सेट पट्टी स्टार्ट। आज हमने करी ट्विस्टिंग स्टार्टिंग करी ड्रिल्स के साथ फिर करी आसना। यू कैन चेक ऑल द नेम इन डिस्क्रिप्शन। इसी के साथ मेरा आसना प्रैक्टिस खत्म। फिर हमने करी शाम में नहा धो के मैंने खाए फ्रूट। फिर पहुंची किचन बनाए सैंडविच। शाम को उठाई साइकिल पहुंचे पार्क। आज हमने करे मल्टीपल लोड्स। यू कैन चेक ऑल द नेम डिस्क्रिप्शन। उसके बाद हमने करा वर्कआउट स्टार्ट करे सुपर सेट ऑफ पुलअप एक्सटेंशन पुशअप एंड डिप्स के साथ। फिर लेग को करा प्रणाम। मुझे शादी दी घर उनके घर का करा राशन खत्म। फिर करी अनार का योगा खत्म करे सारे काम। बोलो जय जय श्री राम।